नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इंडिया डेली लाइव पर और आपके साथ मैं हूं आंचल श्रीवास्तव। यूपी की बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। लखनऊ में बीजेपी की बड़ी बैठक हुई है जिसमें केंद्रीय मंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने अध्यक्षता की है। इस बैठक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष पंकज चौधरी समेत अन्य वरिष्ठ नेता यहां शामिल रहे। बैठक में पार्टी की आगामी रणनीतियों और संगठनात्मक तैयारियों पर विस्तार से चर्चा भी हुई। नेताओं ने आगामी कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार की और मतभेदों को दूर कर आगामी चुनाव और जनप्रतिनिधि कार्यक्रमों के लिए एकजुट होकर काम करने का संकल्प लिया। पार्टी ने इस बैठक के माध्यम से पूरे प्रदेश में संगठनात्मक मजबूती लाने और जनसंपर्क गतिविधियों को तेज करने की योजना भी बनाई है। नेताओं ने कहा कि जनता के मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करते हुए संगठन और सरकार के प्रयासों को जनता तक सही तरीके से पहुंचाना प्राथमिकता होगी। बैठक में जेपी नड्डा ने प्रदेश नेताओं को निर्देश दिए कि वो सभी कार्यकर्ताओं को सक्रिय करें और आगामी समय में पार्टी की योजनाओं और कार्यक्रमों को प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए पूरी तैयारी सुनिश्चित करें। लखनऊ में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर बड़ा हमला बोला है। अखिलेश यादव ने आरोप लगाया है कि प्रदेश का मुख्यमंत्री झूठ बोलते हैं और इसके साथ खड़े लोग भी झूठ बोलते हैं। मतलब योगी जी झूठ बोलते हैं और उनके साथ जो खड़ा रहता है वो भी झूठ बोलता है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र से अवैध कप सिरप का धंधा चल रहा है जिसकी कीमत हजारों करोड़ रुपए बताई जा रही है। अखिलेश ने इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मामला बताया है। साथ ही समाजवादी पार्टी की ओर से उन्होंने मांग की है कि सभी माफियाओं के खिलाफ बुलडोजर कार्रवाई भी की जाए। अखिलेश यादव ने कहा कि जिस तरह कालीन भैया की बात होती है उसी तरह इस धंधे से जुड़े सभी लोग कोडिन भैया हैं और उन सभी पर बुलडोजर चलना चाहिए। यही कसूर रहा इनका, दिखाने को औरों के बच्चे गोद में खिलाते रहे, पर पैसों के लालच में बच्चों की जान दांव पर लगाते रहे। यही कसूर रहा इनका, ये अपनों को हर हाल में बचाते रहे, उनके गुनाह छिपाते रहे। जब खुलने लगा राज इनका तो औरों पर इल्जाम लगाते रहे। यही कसूर रहा इनका, पहनकर लिबास शराफत का लोगों के एतवार में सेंध लगाते रहे, गिराकर औरों के घर मकान दुकान अपना गोरख धंधा चलाते रहे। किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री झूठ बोले और उसके साथ खड़े हुए जो पसंद नहीं कर सकते मुख्यमंत्री को वो झूठ बोले। अमरोहा में सड़क दुर्घटना को अंकुश लगाने के लिए यातायात पुलिस ने सघन अभियान चलाया है। पुलिस अधीक्षक अमित कुमार आनंद के निर्देशन में यातायात प्रभारी अनुज कुमार के नेतृत्व में हाईवे और प्रमुख मार्गों पर चेकिंग की गई है। इस दौरान ओवर स्पीड, गलत दिशा में वाहन चलाने, बिना हेलमेट दो पहिया वाहन चलाने और बिना सीट बेल्ट चार पहिया वाहन चलाने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। साथ ही पेट्रोल पंपों पर नो हेलमेट नो फ्यूल अभियान के तहत बिना हेलमेट वाहन चालकों को ईंधन देने से रोका जाएगा, यानी कि पेट्रोल देने से रोका जाएगा। मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हुए वाहन चलाने वालों पर भी चालान किया जाएगा। अभियान के दौरान कुल 310 वाहनों पर एमवी एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। यातायात पुलिस ने लोगों से नियमों का पालन करने की अपील की है और बताया है कि ऐसे अभियान आगे भी लगातार जारी रहेंगे। बुंदेलखंड में ठंड और घने कोहरे ने आमजन और सड़क यातायात दोनों को प्रभावित कर दिया है। हाईवे पर वाहनों की रफ्तार बेहद धीमी हो गई है जिसमें छोटे बड़े हादसों की आशंका बनी हुई है। ऐसे हालात को देखते हुए प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। एआरटीओ अमिताभ राय ने नेशनल हाईवे 34 पर भारी वाहनों पर रिफ्लेक्टर लगाने के साथ सुरक्षा को लेकर जागरूक किया है। वहीं स्थानीय लोग प्रशासन से मांग कर रहे हैं कि प्रमुख चौराहों, बाजारों और सार्वजनिक स्थानों पर जल्द से
जल्द अलाव की समूची व्यवस्था भी की जाए ताकि लोग ठंड से राहत पा सके और सुरक्षित रह सके। ये 22 टायरा ट्रेलर है। इसमें फ्रंट में वाइट रिफ्लेक्टिव टेप पूरी चौड़ाई में 50 mm का लगा होना चाहिए। इसी प्रकार से साइड जो ये है, ये साइड में जैसे ये रिफ्लेक्टिव टेप लगा हुआ है, ये पूरी लंबाई में लगा होना चाहिए येलो कलर का। और ऐसे ही रेड रिफ्लेक्टिव टेप बैक साइड में, रियर साइड में भी 50 mm का पूरी चौड़ाई में लाल रिफ्लेक्टिव टेप लगा होना चाहिए। मतलब पीछे लाल, साइड में येलो और आगे सफेद रेट्रो रिफ्लेक्टिव टेप लगा होना चाहिए। इसमें विशेष तौर पे जो पीछे लाल रिफ्लेक्टिव टेप लगा होता है, वो पीछे से जो वाहन आ रहा होता है उसकी टक्कर को बचाता है। और उसके साथ साथ जो पीछे लाल रिफ्लेक्टिव टेप है, उसके साथ साथ रियर मार्किंग प्लेट भी लगी होनी चाहिए जो येलो और रेड के क्रॉस में बनी होती है, जिससे कि पीछे से वाहन जो आ रहा है वो दूर से ही देख ले और टक्कर उससे बच जाती है। ये कन्नौज में जले हुए शव के हत्यारों तक पुलिस पहुंच गई है। पुलिस मुठभेड़ में 2 आरोपी असलान और एतिहासम गिरफ्तार किए गए हैं, जबकि तीसरा आरोपी सन्नी फरार हो गया है। मुठभेड़ में एक आरोपी के पैर में गोली लगी है। दोनों आरोपी उन्नाव के रहने वाले बताए जा रहे हैं। मृतका जन्नत उर्फ मुस्कान से उनके अवैध संबंध थे। आरोपी ने प्रेमिका को घर बुलाकर उसकी हत्या की है और शव को कार में रखकर कन्नौज में पेट्रोल डालकर जला दिया है। घटना 17 दिसंबर की सुबह छिबराऊ मऊ कोतवाली क्षेत्र के निगो खास मोड़ के पास हुई है। पुलिस ने 19 दिसंबर की रात कार्रवाई कर आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। थाना छिबरा मऊ के निगो खास रोड पर 17 तारीख को एक जला हुआ शव पड़े होने की सूचना प्राप्त हुई थी, जिसपे पुलिस तत्काल मौके पर गई और छानबीन की। इसके बाद हत्या का मुकदमा पंजीकृत किया गया, जिसकी विवेचना की गई। बहुत सारे सीसीटीवी देखे गए और सर्विलांस का उपयोग किया गया, जिसमें पता चला कि एक गाड़ी जो कानपुर की तरफ से आई थी और वापस कानपुर गई थी, जिसके बारे में ट्रैक किया गया तो उसके मालिक का पता चला, जिसमें गहनता से छानबीन की गई तो पता चला कि शुक्लागंज उन्नाव में एक मुस्कान उर्फ जन्नत एक महिला थी जो करीब 35 वर्ष की थी, जो अपने पति से अलग रहती थी और वहीं पर पड़ोस में शुक्लागंज में एहतेशाम और असलान ये दोनों लोग थे और इनके उस महिला से अवैध संबंध थे, जिनमें आपस में इनका विवाद हुआ और इसकी 16 तारीख की शाम को शुक्लागंज में हत्या कर दी गई। और हत्या करने के बाद एक गाड़ी से इसको पीछे डेड बॉडी को रख करके और ये कानपुर जीटी रोड होते हुए जो छिबरा मऊ का निगो खास मोड़ है, जीटी रोड के किनारे सड़क में झाड़ियों में डाल दिए थे और वहाँ पर पेट्रोल डाल करके जला दिए थे। एटा पुलिस लाइन में 108 और 102 जीवन रक्षक एम्बुलेंस सेवा के लिए बम्पर भर्ती चयन अभियान शुरू कर दिया गया है। ये प्रक्रिया 20 दिसंबर से 4 दिन तक चलेगी, जिसमें 20 से 21 दिसंबर को एम्बुलेंस चालक और 22 से 23 दिसंबर को ईएमटी पद के लिए चयन किया जाएगा। भर्ती सुबह 9:30 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी और पहले दिन ही अभ्यर्थियों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी है। ये भर्ती अभियान आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाओं और मजबूत करने की दिशा में सरकार का अहम कदम माना जा रहा है। एक 102 और 108 हमारी जो जीवन रक्षक एम्बुलेंस है और वहाँ पे शिशु सुरक्षा एम्बुलेंस है, इनके लिए एटा में यहाँ पे भर्ती चयन प्रक्रिया चालू है और यहाँ पर अगले 4 दिनों तक प्रक्रिया चलेगी, जिसमें शुरू के 2 दिन आज और कल यहाँ पर पायलटों के लिए और अगले 2 दिन ईएमटीज की भर्ती के लिए यहाँ पर प्रक्रिया चालू। 102 और 108 मुजफ्फरनगर की नई मंडी थाना क्षेत्र में छात्रों के 2 गुटों के बीच जमकर मारपीट हुई है। मामले का सुनी के बाद शुरू हुई इस लड़ाई में लात, घूसे और बेल्ट का भी इस्तेमाल किया गया है। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। इस घटना में 2 छात्रों को गंभीर चोटें आई हैं। पुलिस वायरल वीडियो और मामले की विस्तृत जांच में जुटी हुई है।
बिजनौर के थाना धामपुर क्षेत्र के एक कॉलेज में मैदान में संदिग्ध हालत में होमगार्ड का शव मिला है। शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई है। मृतक शेरकोट थाने में तैनात जगदीश सिंह बताया जा रहा है। सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बिजनौर भेज दिया गया है। पुलिस पूरे मामले की विस्तृत जांच में लगी हुई है। थाना धामपुर का एक प्रकरण संज्ञान में है, जिस संबंध में मुख्य क्षेत्राधिकारी धामपुर द्वारा अवगत कराना है कि आज दिनांक 20/12/25 को समय प्रातः लगभग 10 बजे सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति जिसकी तबीयत अत्यधिक खराब है KM इंटर कॉलेज के पास में है। उक्त सूचना पर पुलिस बल तत्काल मौके पर पहुंचा तथा उक्त व्यक्ति को तत्काल CSC लाया गया, जहां दौरान उपचार चिकित्सकों द्वारा उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। जानकारी करने पर पता चला कि उक्त व्यक्ति का नाम जगदीश पुत्र स्वर्गीय प्रवीण सिंह, निवासी बाड़वान मोहल्ला, थाना धामपुर, उम्र लगभग 58 वर्ष थी और ये पेशे से होमगार्ड थे, जो कि शेरकोट थाने में कार्यरत थे। शरीर पर कोई जाहिरा चोट के निशान नहीं है और शव को कब्जे में लेकर मृत्यु का वास्तविक कारण जानने के लिए पोस्टमार्टम की कार्रवाई कराई जा रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अनुसार अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। AI के इस युग में साइबर अपराधों की संख्या बढ़ती जा रही है कि एक जो फेक वीडियो होते हैं, ऑडियो कॉल, फोटो और साइबर फ्रॉड के नए मामले सामने आ रहे हैं। इसी को लेकर यूपी के बांदा में रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज के सभागार में साइबर सिक्योरिटी कार्यशाला का आयोजन किया गया है। कार्यशाला में ADG प्रयागराज संजीव गुप्ता और SP पलाश बंसल ने पुलिसकर्मियों, छात्रों और स्वयंसेवकों को साइबर अपराधों और उनके बचने के उपायों की जानकारी दी है। उन्होंने डिजिटल धोखाधड़ी, AI से बने फेक वीडियो और आर्थिक फ्रॉड की पहचान करने और तुरंत पुलिस को सूचित करने पर जोर दिया है। इस कार्यशाला का उद्देश्य जनमानस को साइबर अपराधों से सुरक्षित रखना और जागरूकता बढ़ाना है। देखिए, आज बांदा जनपद में बांदा मंडल के चारों जनपद से यहाँ पुलिस अधिकारी मौजूद हैं। उसके साथ साथ बांदा जनपद के जनप्रतिनिधिगण, पेंशनर्स, आम जनमानस के लोग, स्कूल के बच्चे, कॉलेजों के बच्चे सब मौजूद हैं। आज इस वर्कशॉप का उद्देश्य यही था कि साइबर क्षेत्र में साइबर सुरक्षा, साइबर जागरूकता कैसे की जा सकती है और अपने आप कैसे साइबर अपराधों से बचने के लिए स्वयं क्या करना है और अपने साथियों को जागरूक करना है, उनको कैसे उनकी मदद करनी है, और इसके बारे में विशेष रूप से आज बताया गया। बुलंदशहर के बहुचर्चित NH91 मां बेटी गैंगरेप मामले में अदालत ने बड़ा फैसला सुनाया है। मुख्य पॉस्को कोर्ट ने इस संज्ञेय अपराध में शामिल 5 आरोपियों को दोषी करार दिया है। ये वही मामला है जिसने 28 जुलाई 2016 को पूरे देश को झंझोर कर रख दिया था। उस रात NH91 पर बदमाशों ने एक परिवार को बंधक बनाकर मां और बेटी के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया था। इस मामले में शुरुआत में बुलंदशहर पुलिस ने 11 लोगों को आरोपी बनाया था, जिनमें से 3 को बाद में CBI ने क्लीन चिट दे दी थी। 2 आरोपी हरियाणा और नोएडा में अलग अलग पुलिस मुठभेड़ में मारे जा चुके थे। वहीं ट्रायल के दौरान एक आरोपी की मौत भी हो चुकी थी। अब कोर्ट ने जो शेष 5 आरोपी बचे हैं उनको डकैती, सामूहिक बलात्कार, साजिश और पॉस्को एक्ट की गंभीर धाराओं में दोषी माना है। सभी दोषियों की सजा का ऐलान 22 दिसंबर को किया जाएगा। इस फैसले को पीड़ित परिवार के लिए न्याय की बड़ी उम्मीद और कानून की सख्ती के तौर पर देखा जा रहा है। आज उसमें जो 5 मुलजिम थे उनको दोष सिद्ध किया गया है। ये बहुत हाईलाइटेड मैटर था। इसमें घटना वाले दिन पीड़ित परिवार नोएडा से शाहजहांपुर अपने परिजन की 13वीं में शामिल होने के लिए जा रहा था। जैसे ही परिवार दोस्तपुर कोतवाली देहात पर पहुंचा, वहां पर इनको लगा कि गाड़ी में किसी ने कुछ फेंका है, तो उसको देखने के लिए वो गाड़ी से उतरे। जब गाड़ी से वो उतरे तो उनको 5 से 7 लोगों ने गन पॉइंट पे ले लिया और गन पॉइंट पे लेने के बाद जो मेल विक्टिम्स थे उसमें वादी का भाई और वादी का भतीजा था, जिनको उतारकर वो लोग मारपीट की और उनको जंगल में ले गए। जंगल में ले जाने के बाद उनके हाथ पैर बांधकर उनको डाल दिया गया और उनके साथ मारपीट की गई। उसके बाद जो फीमेल विक्टिम्स थी उनको वहां पर जंगल में लेकर आया गया और सबसे पहले जो पीड़िता थी वो मात्र 14 वर्ष की थी, उसके संग बलात्कार किया गया। बलात्कार इस जो केस है उसके मेन एक्यूज सलीम बावरिया ने किया था। पीड़िता उस समय
सबसे पहली बार पीड़िता को मेंस्ट्रुअल साइकिल आई थी, जिसकी भी शर्म उसने नहीं की और उसके मना करने के बावजूद उसने पीड़िता के संग बलात्कार किया। जब पीड़िता ने पापा पापा चिल्लाया अपने पिता को हेल्प के लिए, तो पीड़िता को चुप करने के लिए पीड़िता को नहीं उसके पिता को मारा गया। उसको तो मारा ही मारा गया, उसके पिता को भी मारा गया। कुल उसके बाद उसकी माता के साथ 2 लोगों ने रेप किया। कुल ये दरिंदगी 2 से ढाई घंटे चली और उस समय जो सरकार दम भरती थी कि 100 नंबर पर फ़ोन किया जाए, 100 नंबर पर सैकड़ों बार फ़ोन किया गया, लेकिन कभी भी फ़ोन रिसीव नहीं हुआ। फिर वादी ने अपने मित्र को फ़ोन किया, जिसने तत्कालीन कप्तान साहब को फ़ोन किया। तत्कालीन कप्तान साहब ने कंट्रोल रूम से गाड़ी भेजी। उसके बाद पुलिस उनको थाने पर लेके गई, उनका मेडिकल कराया, फिर मुकदमा पंजीकृत हुआ। इसमें कुल 6 लोगों के खिलाफ चार्जशीट आई थी, जिसमें से एक की ड्यूरिंग ट्रायल डेथ हो गई है और 5 लोगों को आज 376D, 394, 395, 397, 342 और 120B IPC और 5/6 पॉक्सो एक्ट में गिल्टी होल्ड किया गया है और पॉइंट ऑफ सेंटेंस पे इसमें 22/12 फिक्स की गई है। वी विल प्ली फॉर द मैक्सिमम। आज उसमें जो 5 मुलजिम थे उनको दोष सिद्ध किया गया है। ये बहुत हाईलाइटेड मैटर था। इसमें घटना वाले दिन पीड़ित परिवार नोएडा से शाहजहांपुर अपने परिजन की 13वीं में शामिल होने के लिए जा रहा था। जैसे ही परिवार दोस्तपुर कोतवाली देहात पर पहुंचा, वहां पर गाजियाबाद के मुरादनगर कस्बे में दिन दहाड़े एक दर्दनाक घटना घटी है, जहां दूध व्यवसायी इमरान की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। इमरान सुबह साइकिल की दुकान पर बैठे थे, तभी 2 मोटरसाइकिल पर सवार 4 बदमाशों ने उन पर 3 फायर किए, जिसमें 2 गोलियां लगकर उनकी मौत हो गई। घटना के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। परिजनों ने 4 लोगों को कैफ यासीर, आलिम और साबिर के नाम थाना मुरादानगर में दर्ज कराए गए हैं। इमरान पहले भी 2007 में हुई हत्या के मामले में जेल से जमानत पर बाहर आया था। गोलियों की आवाज सुनकर मौके पर पहुंचे लोग उन्हें गाजियाबाद के निजी अस्पताल लेकर गए, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें वहां पे मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है और पूरे इलाके में खौफ का माहौल भी बना हुआ है। मेरे भाई के चाचा ताऊजाद भाई हैं मेरे, इमरान, उनको गोली मार दी गई। 4 जने थे, कैफ सनोफ इखलाक, यासिर सनोफ अलीम सनोफ सजाऊ, साबिर सनोफ सजाऊ, ये 4 थे। चारों के हाथ में पिस्टल थी। 2 जनों ने गोली मारी है, 3 राउंड गोली चली है। 2 मेरे भाई के लगी हैं। आपके भाई यहाँ क्या कर रहे थे इस वक्त पर? मेरे भाई यहाँ दूध का काम करते, दोपहर के टाइम से आके बैठ जाते हैं गूंगे के पास। अच्छा, पहली कोई आपकी रंजिश थी? क्या वजह रही? पुरानी रंजिश में 2007 में मर्डर हुआ था, उसमें हमारे भाई सजा याफ्ता थे। उसके बेस पे पुरानी रंजिश पे ये हुआ है, मर्डर हुआ है। मेरे हापुड़ के पंजाबी कॉलोनी से एक दर्दनाक खबर सामने आई है, जहां घर के बाहर खेल रही मासूम बच्ची को स्कूटी सवार युवक ने टक्कर मार दी है। टक्कर के दौरान बच्ची दूर तक उछलकर गिर गई और वो गंभीर रूप से घायल भी हो गई। वहीं मौके पर मौजूद महिला समेत अन्य लोगों ने स्कूटी सवार युवक को पकड़कर पीटा। पूरी घटना और पिटाई का वीडियो सीसीटीवी में कैद हो गया। नगर कोतवाली पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है और घायल बच्ची को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती भी कराया गया है। हापुड़ से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां रील और सोशल मीडिया की सनक में एक युवक ने अपनी जान जोखिम में डाल दी है। हाईवे के रेलवे फ्लाईओवर पर युवक लटककर स्टंटबाजी करता नजर आया, जबकि नीचे तेज रफ्तार से वाहन गुजर रहे थे। इस लापरवाही में उसकी जान कभी भी खतरे में पड़ सकती थी और जा भी सकती थी। युवक की इस खतरनाक स्टंटबाजी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। ये वायरल वीडियो हापुड़ के गढ़ दिल्ली रोड का बताया जा रहा है। स्थानीय प्रशासन ने इस मामले पर ध्यान देने की चेतावनी दी है और लोगों से सतर्क रहने की अपील भी की है। बिजनौर से एक खबर सामने आ रही है, जहां जिलाधिकारी जसजीत कौर और पुलिस अधीक्षक अभिषेक ने समग्र समाधान दिवस के अवसर पर तहसील धामपुर में जन सुनवाई का आयोजन किया। इस दौरान आम लोगों की शिकायतें सुनी गई और उन्हें समयबद्ध तथा गुणवत्तापूर्ण निस्तारण के साथ सुनिश्चित करने के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश भी जारी किए गए। जन सुनवाई में अन्य संबंधित अधिकारीगण भी वहां मौजूद रहे और सभी शिकायतों को तुरंत उनका समाधान पर ध्यान दिया गया है। इस पहल से आम जनता को अपने मुद्दों के निपटारे में आसानी होने की उम्मीद भी जताई जा रही है।
एटा से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां जिले में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को लेकर प्रशासन ने सख्ती दिखाई है। जिलाधिकारी प्रेम रंजन सिंह के निर्देशन में नगर पालिका ने अतिक्रमण हटाओ अभियान शुरू कर दिया है। इस अभियान के तहत जीटी रोड पर किए गए अवैध अतिक्रमण को नगर पालिका टीम ने हटाया है। कार्रवाई के दौरान कई स्थानों पर टीम को विरोध का सामना भी करना पड़ा। प्रभारी ईओ नगर पालिका सतीश कुमार के नेतृत्व में अभियान सफलतापूर्ण चलाया गया है। प्रशासन का कहना है कि सड़क सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ये कदम बेहद जरूरी था। अभियान के जरिए लोगों को कानून का पालन करने की चेतावनी भी दी गई है। ये अतिक्रमण जो है ये यहाँ बस स्टैंड से लेकर के मैं पहले से लेकर के अब पूरा मेडिकल कॉलेज के आगे तक वहाँ जितनी दुकानें सबको हटाया जा रहा है और निर्देशित भी किया जा रहा है कि ये अतिक्रमण न करें। नहीं, इसके लिए इनको सख्त निर्देश दिया जा रहा है कि अब दोबारा अतिक्रमण न करें यहाँ पर। अब बार बार हम लोग हर हफ्ते में एक बार मॉनिटरिंग करते रहेंगे कि ये लोग अतिक्रमण न कर पाए। ये अतिक्रमण। एटा से एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। जसरथपुर थाना क्षेत्र के ग्राम फर्दपुरा में युवक को गोली लगने से हड़कंप मच गया है। गोली लगने से गंभीर रूप से घायल युवक नितेश पुत्र संतराम को परिजन तुरंत सीएचसी अलीगढ़ लेकर पहुंचे, जहां चिकित्सकों ने प्राथमिक उपचार के बाद उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया है। जानकारी के अनुसार नितेश सौंच से लौट रहे थे, तभी नामजद आरोपी भूरे और कुछ अज्ञात लोगों ने उन पर फायरिंग कर दी। गोली मारने के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। सीओ अलीगढ़ जो अलीगंज है उसके सीओ नीतीश गर्ग ने आवश्यकता विधिक कार्रवाई के निर्देश दिए हैं और पुलिस मामले की गहनता से जांच में जुटी हुई है। ये पूरा मामला जसरथपुर थाना क्षेत्र के फर्दपुरा गांव का बताया जा रहा है। अभी शाम को 6:40 में एक नीलेश नाम के पेशेंट को लाया गया था, जिनके लेफ्ट साइड में चेस्ट में ओपन वुंड है विथ ब्लैक टेटनिंग में भी गन शॉट सस्पेक्टेड है, तो उनको प्राथमिक उपचार के बाद में हायर सेंटर रेफर कर दिया गया। तो ये थी उत्तर प्रदेश की तमाम बड़ी खबरें। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। आप देखते रहिए इंडिया डेली लाइव। नमस्कार।